मैं मेले में गया था कल, तो मैं लाया अपने लिए क्या ये चीज़, देखो बहुत ही अच्छा है ढोलक। इससे हम घड़ियाल भी कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप। तो बचपन में हम ऐसे ही करते थे। उस समय हमारे पास ढोलक नहीं था तो हम डिब्बा बजाते थे, लेकिन आज हमारे पास ये यंत्र है, वाद्य यंत्र, बहुत बढ़िया वाला। देख सकते हैं, नंबर नोट कर लो, मंगा सकते हैं आप ऑनलाइन भी। और इसको बजाएंगे हम बहुत में। अबे ज़्यादा नहीं बजा सकते क्योंकि हमारे इधर और स्टब होते हैं। तो मैं इसको घर जाके बहुत दूँगा और आपको सुनाऊँगा। इसको लगातार 1 घंटे बजाऊँगा रोज़, और घड़ियाल धरेंगे बढ़िया वाला। बस पाओ। धन्यवाद।